The Okhla Bird Sanctuary is a haven for avian diversity nestled amidst the bustling city of Noida, India. In this sanctuary, lush greenery and serene water bodies provide refuge to an array of bird species, making it a vital ecosystem for both local and migratory birds alike. In Okhla, from the tranquil marshes to the vibrant canopy of trees, every corner of this sanctuary tells a story of adaptation, coexistence, and conservation. We were privileged to sit down with Pramod Kumar, the Divisional Forest Officer, to gain invaluable insights into the operations and management of conservation methods here at Okhla Sanctuary. मैं प्रमोद कुमार यहाँ पर जिला प्रभागी वनाधिकारी हूँ, डीएफओ कहते हैं, डिविजनल फॉरेस्ट ऑफिसर, और ओखला पक्षी विहार हमारे जुरिडिक्शन में आता है। तो जो ओखला बर्ड सैंचुरी है उसमें जो इंडेंजर्ड और रेयर स्पीशीज हैं कौन कौन सी हैं? यहाँ पर मोस्टली काफ़ी टेरेस्ट्रियल बर्ड्स रहती हैं, जो लोकल बर्ड्स रहती हैं थ्रू आउट द ईयर। विंटर्स में यहाँ माइग्रेटरी बर्ड्स बड़ी संख्या में आती हैं। इस बार हम लोग एक जनरल सेंसस कराए थे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की तरफ से, जिसमें लगभग 10,000 के करीब बर्ड डिफरेंट स्पीसीज 19,000 बर्ड्स इसमें आई थी। 126 स्पीसीज थी, तो ये बहुत अच्छा एक नंबर है। नेक्स्ट, जब किसी बर्ड को इंजरी हो जाती है, चोट लग जाती है, तो उसका आप कैसे देखभाल करते हैं? देखिए, ऐसा है कि यहाँ पर इस तरह के इंसिडेंट्स बहुत रेयर हैं, क्योंकि ये काफ़ी प्रोटेक्टेड एरिया है जो बर्ड सेंचुरी का है। फिर भी इस तरह का कोई इशू आता है तो नियर बाई सेक्टर 94 में एक एनिमल हॉस्पिटल है नोएडा अथॉरिटी का, वहाँ उनको ट्रीट कराते हैं। अभी ऐसा कोई रेस्क्यू सेंटर लोकल में बर्ड्स का नहीं है। यहाँ पे जो भी बर्ड्स होती हैं उनको क्या क्या खतरे होते हैं, एंड जो खतरे होते हैं उनसे आप कैसे डील करते हैं? देखिए, ओपन में जो रिमोट एरियाज में बर्ड्स हैं वहाँ पर कुछ समस्याएं हो सकती हैं, लेकिन ओखला बर्ड सेंचुरी में इस तरह की कोई समस्या अभी तक आई नहीं। तो कंजर्वेशन मेथड्स की अगर हम बात करें लोकल और माइग्रेटरी बर्ड्स के लिए, तो उनके बारे में आप कुछ बता सकते हैं हमें? कंजर्वेशन कैसे? एज सिंपल एज दैट, कोई भी प्रोटेक्टेड एरिया होता है या सेंचुरी है तो इट इज गवर्न्ड बाय ए मैनेजमेंट प्लान। वो हम 10 वर्ष के लिए एक बार बनाते हैं। तो इसमें पहला मैनेजमेंट प्लान 2011 में बनाया गया था WII द्वारा, और वो 2021 में एक्सपायर हुआ। उसके बाद हमने दूसरा मैनेजमेंट प्लान बनाया 2022 में, ये 2032 तक चलेगा। तो हमारा जो हैबिटेट मैनेजमेंट है, पब्लिक एमिनिटी डेवलपमेंट है, एनुअल क्लीनिंग है, प्रोटेक्शन है, ईच एंड एवरीथिंग will decided and governed by the management plan only. जो बर्ड सैंचुरी में इलीगल एक्टिविटीज होती हैं और पोचिंग होती है बाय नॉर्मल पीपल जो विजिट करने आते हैं, उनके अगेंस्ट कोई एक्शन ले सकते हैं? नहीं, अभी इस सेंचुरी में पोचिंग का कोई इशू लास्ट 10 इयर्स में तो नहीं रिपोर्ट हुआ है। और लास्ट क्वेश्चन, अभी तक की क्या क्या पॉलिसीज हैं या फिर फ्यूचर में कौन सी पॉलिसीज आप इम्प्लीमेंट करना चाहेंगे टू प्रोटेक्ट देम? ये जैसे मैंने पहले बताया कि सेंचुरी का मैनेजमेंट जो है मैनेजमेंट प्लान के थ्रू होता है, उसमें सारा चीज हम लोग इसको इनकॉर्पोरेट करते हैं और 10 साल के अनुभव को लेकर के अगला मैनेजमेंट प्लान बनाते हैं। जो शॉर्टकमिंग रह जाती हैं उनको नेक्स्ट मैनेजमेंट प्लान में हम पूरा करते हैं, तो उसी से हम गवर्न करते हैं। In the face of encroaching urbanization and the ever-present threat of noise pollution, the birds of Okhla find solace within these protected grounds. It's a testament to the sanctuary's significance, a refuge where the nature's harmony perseveres, despite the racket of modern life.